फैक्ट नंबर 1, नम बैट सिर्फ टर्माइट्स खाकर जीता है। फैक्ट नंबर 2, जोरिला खतरा महसूस होते ही बहुत तेज बदबू छोड़ता है। फैक्ट नंबर 3, बुश डॉग के पैरों की उंगलियों के बीच झिल्ली होती है। फैक्ट नंबर 4, सनबिटर्न अपने पंख खोलकर बड़ी आंखों जैसा पैटर्न दिखाता है। फैक्ट नंबर 5, अगूटी ब्राजील नट के बीच जमीन में छुपा देता है। फैक्ट नंबर 6, मून रैट के शरीर से तेज गंध निकलती है जो दुश्मनों को दूर रखती है। फैक्ट नंबर 7, फिशिंग कैट पानी में उतरकर मछली का शिकार करता है। फैक्ट नंबर 8, ग्रेटर ग्लाइडर एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक हवा में ग्लाइड कर सकता है। फैक्ट नंबर 9, ककारी की तोता जमीन पर भी खाना ढूंढता है। फैक्ट नंबर 10, तकिन बकरी और बैल दोनों जैसा दिखने वाला पहाड़ी जानवर है।